ये है छत्तीसगढ़ का गाड़ी है, छत्तीसगढ़ का लड़का है, इसका नाम शिवंश है और ये कद्दू का सब्जी बनाता है अपना बाइके पे चलते चलते। ये क्या पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है, लेकिन बना लिया, चूल्हा भी जला लिया। अरे भाई ये कैसे कर लेते हो यार तुम? सब्जियों बन गया, अब रोटियों बना रहा है ऊपरे में। और देखिए क्या तरीके से बनाया है, एकदम गोल मोल बनाया है। वाह, बेला गया, अब उसको सेकने भी जा रहा है। सिलेंडर का भी सेका भी है। गजब। अरे सिलेंडर उसका पीछे में है। वाह, खा रहा है, रोटी खा रहा है। करेंगे वो भी खाएगा।